Hello dear students, welcome to the video today. So children, you know we are carrying on with this chapter 3 in history, where we are talking about industrialization. Yes, lot of industrial activities that had happened. The world has seen a very developmental scenario. This scenario changed after the industrialization had happened. This is what we are understanding. But where did this process start? What we have understood is that the process had started, this industrialization process, this has started long back, and in long back between the proto-industrial period and after that time, lot of changes that had happened. The merchants once upon a time who were getting all this production happening in the countryside at different places, now what has happened, they were bringing all this production material at one place, and the first ever industries that were established was cotton. Next children, the industries after cotton, the one of the most important industries is the important industry that we are talking about is iron and steel. Children, please try to understand, just when the iron and steel production had happened, after that you can see the underground railways construction that was happening. Illustrated times 1868, may we are seeing this picture was there. 1868 mein hamare yahan kya ho raha tha, what was happening in India? India mein we were still struggling for independence, and lot of things that the Indians were understanding. It was for the struggle of independence. But now the scenario was changing. But see how Britain was developing, how they have got these constructions done. 1840s ke baad se building activity intensified, bahut tez ho gaye cities mein, greater opportunities of employment was there. रोड्स वेयर वाइडन, बहुत बड़े रोड्स बना दिए गए. न्यू रेलवे स्टेशन केम अप. अब सोचो हम 1858 में द ब्रिटिशर्स एंड द यूरोपियन कंट्रीज वेयर टॉकिंग ऑफ इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, लेकिन हम उस समय कितने पिछड़े हुए थे, हाउ बैकवर्ड वी वेयर, हम ये नहीं कह रहे हैं. लेकिन वॉट हैज हैपन्ड इज दैट कॉलोनीज दैट वी आर ओपनिंग अप, इट वॉज providing all the raw material to these industries. And Britishers काम करते थे ब्रिटेन में, सामान ले जाते थे इंडिया से. They used to procure all the materials from India. So number of workers employed in the transport industry doubled in 1840s and doubled in the subsequent 30 years. Keep kept on doubling. तो आप ये देखो कि वर्कर्स एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी भी आई इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से. मेनी ऑफ द पीपल नाउ वेयर एम्प्लॉयड, दिस इज समथिंग एनकरेजिंग. चिल्ड्रन, नाउ द नेक्स्ट थिंग दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड इज दैट इन द कॉलोनीज लॉट ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन वॉज हैपनिंग. कॉलोनीज जैसे, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड, इंडिया वॉज अ ब्रिटिश कॉलोनी, एंड वेन इंडिया वॉज अ ब्रिटिश कॉलोनी, इन दिस कॉलोनी डेवलपमेंटल एक्टिविटीज हैव इंटेंसिफाइड टू अ वेरी लार्ज एक्सटेंट. And once again हम यही चीज़ यहाँ पर देखने की कोशिश करेंगे. We will look not only in factory industries and non-mechanized sector, हम अपना discussion जो है primarily textile industry पर ही concentrate करेंगे. What we are doing dear students, please understand, we will limit our discussion to textile industries. कपड़े वाली industries में अभी we are not going into detail in what was happening in the textile industries, nahi, what was happening in the iron and steel industries. India mein lot of business activities were happening, but majorly the activity that was happening, primarily the activities that were happening was in textile industry. Now Indian textiles mein kya tha, machine industries were there before the age of machine industries. Silk was there, cotton goods were there. That was dominating the international market. International market mein silk and cotton goods,
इंडिया का सबसे ज़्यादा डिमांड किस चीज़ में था? What was the thing that India say it was being exported to the other parts of the world? Yes, my dear students, it was. Please see, here it was. It is mentioned clearly. Silk and cotton goods. Very thick cotton, coarser cottons were there in many countries, and the inner, the finer varieties came from India. सबसे अच्छी quality का जो production है वो इंडिया में हो रहा था. दिस इज समथिंग दैट वॉज वेरी एनकरेजिंग. गॉट इट चिल्ड्रन? सो आर्मेनियन एंड पर्शियन मर्चेंट्स क्या करते थे ये? दे यूज टू टेक द गुड्स फ्रॉम पंजाब टू अफगानिस्तान. नाउ डियर स्टूडेंट्स, प्लीज सी द मेजर इंडियन सिटीज दैट वेयर इंडियन स्टेट्स दैट वेयर इन द एंशियंट टाइम्स मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर द बिजनेस पर्पज. ईस्टर्न पर्शिया, सेंट्रल एशिया, काफ़ी सारा टेक्सटाइल. बेल्स ऑफ टेक्सटाइल वॉज कैरेड, जस्ट सी चिल्ड्रेन, अंडरलाइनिंग योर, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर. नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर, यस चिल्ड्रेन, डिड यू आइडेंटिफाई द सेक्टर? नो, इट इज़ द प्रेजेंट डे पाकिस्तान. प्रेजेंट डे पाकिस्तान, इनिशियली जिस समय की बात मैं कर रही हूँ, एट दैट टाइम इट वॉज नॉट पाकिस्तान, इट वॉज नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर. एंड माउंटेन्स के थ्रू, डेजर्ट के थ्रू पंजाब से सामान ले जाके मर्चेंट्स दे वेयर एक्सपोर्टिंग इट टू अफगानिस्तान. गॉट इट चिल्ड्रन? प्लीज अंडरस्टैंड. अब क्या हुआ, एक तो ये रूट था, दिस वॉज वन ऑफ द रूट्स. लेट्स अंडरस्टैंड द अदर रूट. फाइन टेक्सटाइल वॉज कैरिड ऑन कैमल बैक. और ये कहाँ से, ये सारा सामान वहाँ अगर जा रहा है, कैसे जा रहा है? ऑन द कैमल बैक. नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर, माउंटेन पासेस, डेजर्ट, ये सारा सामान जो है फ्रॉम इंडिया इट इज गोइंग टू द अदर पार्ट्स. वाइब्रेंट सी ट्रेड वॉज हैपनिंग, ऑपरेटेड थ्रू द मेन कॉलोनियल. ज़्यादातर जितने भी पोर्ट्स हैं, ऑल द पोर्टल एरिया, पानी के थ्रू और लैंड के थ्रू ऑल दीज ट्रेड वॉज हैपनिंग. नाउ प्लीज अंडरस्टैंड कि पानी पे, आई मीन थ्रू सी, विच वेयर द इम्पॉर्टेंट पोर्ट्स. वी नीड टू अंडरस्टैंड द इम्पॉर्टेंट पोर्ट्स ऑफ इंडिया. सो ड्यूरिंग दैट टाइम वन ऑफ द मेजर पोर्ट्स दैट वॉज इम्पॉर्टेंट, दैट वॉज वेरी मच वेल नोन, वॉज सूरत. सूरत ऑन द गुजरात कोस्ट, इट वॉज कनेक्टिंग इंडिया टू द गल्फ एंड द रेड सी पोर्ट. गल्फ, यस, मिडल ईस्ट कंट्रीज. एंड एक तो सूरत हो गया, वन ऑफ द वेरी एंशियंट मोस्ट पोर्ट्स, जहाँ से कि इंडिया से सामान बाहर जाता था. एंड द अदर इम्पॉर्टेंट पोर्ट इज मसूलीपट्टनम. मसूलीपट्टनम ऑन द कोरोमंडल कोस्ट. एक तो वेस्टर्न साइड में पोर्ट वॉज वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज सूरत. And the another important port was Masulipatnam on the Coromandel coast. Dusra aur bhi hai, there are more important ports that were important at that time. Masulipatnam was there. Hugli dekho, Hugli, Bengal mein, yes, Calcutta ke paas Hugli is there. ये सारे जो हमारे ट्रेडिंग पोर्ट्स है, ये जो सारा समुद्र का इलाका है, ऑल सी साइड एरियाज, इट हैड ट्रेड लिंक्स विद द साउथ ईस्ट एशियन पोर्ट्स. जितने भी पोर्ट्स हैं वहाँ पे वी हैड अ वेरी बिग लिंक. नाउ इंडियन मर्चेंट्स, अभी क्या था इसमें, बहुत सारे मर्चेंट्स, बैंकर्स, ये जो नेटवर्क था ऑफ एक्सपोर्ट ट्रेड, दे वेयर मेकिंग लॉट ऑफ मनी. क्या, कैसे पैसा बना रहे थे द मर्चेंट्स एंड द बैंकर्स? दे वेयर मेकिंग लॉट ऑफ मनी. कैसे? दे वेयर फाइनेंसिंग प्रोडक्शन, ऑल द प्रोडक्शन प्रोसेस दैट वॉज हैपनिंग, उसमें पैसा दे रहे थे ये. कैरिंग गुड्स, सामान यहाँ से ले जा रहे थे. एंड सप्लाइंग एक्सपोर्टर्स, सप्लाइंग मर्चेंट्स वेयर देयर, दे वेयर, दे लिंक द पोर्ट टाउन्स. जितना भी पोर्ट है, all the portal areas to the inland regions, andar andar ka areas mein, in the internal areas, inland regions mein, the supply merchants were linking the port towns. Now kya karte the, carrying goods, supplying exporters,
supply merchants, they were linking the port towns to the inland regions. They gave, इन्होंने क्या किया ना, supply merchants तो थे, they used to give lot of money advance to the weavers. वीवर से का सामान लेते थे फॉर फ्रॉम द वीविंग विलेजेस होते थे, पूरा का पूरा विलेज है विच इज इन्वॉल्व इन टू द वीविंग वर्क, एंड दे वर कैरिंग द सप्लाई टू द पोर्ट्स. पोर्ट में क्या था, बिग शिप्स वेयर देयर, एक्सपोर्ट मर्चेंट्स वेयर देयर, ब्रोकर्स वेयर देयर. तो काफ़ी सारे लोग जो इसमें बिजनेस में इन्वॉल्व थे, दे यूज टू नेगोशिएट द प्राइस, इतने में देना है, इतने में दोगे तो दो, नहीं तो रहने दो, हमको नहीं चाहिए, दैट काइंड. ओके, एंड बॉट गुड्स फ्रॉम द सप्लाई मर्चेंट्स ऑपरेटिंग इनलैंड. जो मर्चेंट्स थे यहाँ पे हु वेर इन्वॉल्व इन ऑल दिस बिजनेस, दे वेयर प्रोक्योरिंग मटीरियल आफ्टर लॉट ऑफ नेगोशिएशंस. नाउ 1750s के बाद ये जो नेटवर्क था, this big work that was happening, Indian merchants were controlling it all. Pehla sara kuch kya tha, it was in the hands of the Indian merchants. Gradually and slowly kya hua, Indian merchants ka jo power tha, Indian merchants who were involved into this business, it started breaking down. Pehle jo kaam bahut hi high level pe ho raha tha, abhi gradually and slowly dheere dheere kam hone lag gaya. यूरोपियन कंपनीज वे आर गेनिंग पावर. पहले क्या था, दे वे आर सिक्योरिंग अ वराइटी ऑफ कंसेशंस फ्रॉम लोकल कोर्ट्स. जो लोकल एरियाज थे, लोकल कोर्ट्स थे, एंड मोनोपोली राइट वॉज देयर टू ट्रेड. क्या किया इन्होंने, द यूरोपियन कंपनीज दे केम, और सबसे पहले आते ही इन्होंने क्या किया, द इंडियन लोकल ट्रेडर्स हु वेयर देयर, उनको हटा दिया. They gained power, they secured variety of concessions. बहुत सारे जो यहाँ के rulers थे उनसे उन्होंने जैसा जैसा कहा, the rulers kept on doing that local courts में, and monopoly right ले लिया कि बस हम ही trade करेंगे और कोई भी यहाँ trade नहीं करेगा. इसके वजह से क्या हुआ, पुराने वाले जो ports थे, the old port regions that were there, it was hampered. जो पुराने ports थे like सूरत, हुगली, जहाँ से लोकल मर्चेंट सारा काम कर रहे थे, द लोकल मर्चेंट्स हैड ऑपरेटेड एक्सपोर्ट्स फ्रॉम दीज पोर्ट्स. यहाँ से जो है एक्सपोर्ट का काम जो है बहुत धीमे हो गया, बहुत गिर गया, इट फेल ड्रामेटिकली. एंड जितना भी पैसा था, द क्रेडिट दैट हैड फाइनेंस्ड द अर्लियर ट्रेड, ठीक है, जितना पैसा मिला था पहले के ट्रेडिंग के लिए, ये सारा ख़त्म होने लग गया, इट बिगैन ड्राइंग अप. ओके, एंड लोकल बैंकर्स क्या हुआ, देखो डिक्लाइन ओल्ड, देखो जैसे ही सूरत एंड हुगली डिक्लाइंड, डिक्लाइन मीन्स कि वंस अपॉन ए टाइम दिस वेयर मोस्ट इम्पॉर्टेंट पोर्ट्स, अभी क्या हो गया कि ये पोर्ट्स को कोई भी कंसिडर नहीं कर रहा था. The European companies came here and they established their own port in their own manner. अपनी मर्जी से इन्होंने अपना business शुरू कर दिया. Local merchants जो operate कर रहे थे, exports from these ports, यहाँ से जितना भी सामान export हो रहा था कम होता चला गया, गिरता चला गया, and जितना पैसा था, the credit that had financed the earlier trade, पहले जितना भी क्रेडिट था, पहले जितना भी पैसा मिला हुआ था, इट ऑल बिगैन ड्राइंग अप, ये धीरे धीरे कम होने लग गया. लोकल बैंकर्स जो पहले जो बहुत अमीर थे, पैसे बहुत सारे बिजनेस में लगा रहे थे, सडनली दे वेयर बैंकरप्ट. बैंकरप्ट, यू अंडरस्टैंड, यस, बिल्कुल, उनके सारा खजाना खाली हो गया, एंड ये काफ़ी सारे इसमें रोड्स पे आ गए. लास्ट ईयर ऑफ 17th सेंचुरी, प्लीज अंडरस्टैंड चिल्ड्रन, ट्रेड पहले क्या था, जो सूरत से 16 मिलियन का ट्रेड हो रहा था, 16 मिलियन, चिल्ड्रन वी आर टॉकिंग ऑफ द 18th सेंचुरी, कम ऑन, कितना पैसा था इंडिया में ट्रेड में, जहाँ पे 16 मिलियन का ट्रेड हो रहा था, बाय 1740s क्या हुआ, सूरत में वही ट्रेड 3 मिलियन तक ड्रॉप हो गया. कैसे, यस,
यूरोपियन कंपनीज आ गई, यूरोपियन कंपनीज ने अपने को एस्टैब्लिश कर लिया एंड द लोकल पीपल द लोकल कंपनीज विच वर इन्वॉल्व इनटू सच लार्ज स्केल बिजनेस सब को खत्म कर दिया, सब को ठप कर दिया। ओके अब ये देखिए, जस्ट सी दिस इज एन ओरिजिनल पिक्चर ऑफ अ फैक्ट्री एट सूरत, 17th century की ये ड्राइंग है, ओरिजिनल ड्राइंग। देखो उस समय किस तरह से ड्राइंग बनती थी ना भाई, पिक्चर्स बना तो सकते नहीं थे ना, पिक्चर क्लिक तो नहीं करते थे ना अभी, दे डिड नॉट हैड अ हाई डिफाइंड कैमरा। सो द बिजनेस दैट इज हैपनिंग, ये जो बिजनेस हो रहा है यहाँ पे, यू कैन सी द मर्चेंट्स मूविंग टू एंड फ्रो, और ये फैक्ट्री 17th century इंडिया का है। यस दिस इज एन इंडियन ड्राइंग फ्रॉम सूरत, ब्रिटिशर्स हैव एस्टैब्लिश्ड देयर फैक्ट्री। और अब क्या हुआ, सूरत और हुगली जो है खत्म होते जा रहे थे, डिकेड, देखो द वर्ड डिकेड इज देयर। इंडियन मर्चेंट्स जो पहले जिन्होंने सूरत को और हुगली को बहुत ही हैपनिंग सेंटर बना दिया था, अब ये जगह की इम्पोर्टेंस कम होती जा रही थी और इसकी जगह पे न्यू ट्रेडिंग सेंटर्स वेयर कमिंग अप। विच वेयर दीज न्यू ट्रेडिंग सेंटर्स? बॉम्बे एंड कोलकाता। देखो यहाँ कोलकाता नहीं दिया हुआ है, बिकॉज जिस समय की बात कर रहे हैं उस समय इट वॉज कॉल्ड एज कैलकाटा। ओके सो सूरत हुगली डिक्लाइंड, बॉम्बे कैलकाटा ग्रू अप, एंड यहाँ से क्या हुआ, ओल्ड पोर्ट्स स्टार्टेड शिफ्टिंग टू द न्यू वंस। चिल्ड्रन प्लीज अंडरस्टैंड, सूरत और हुगली खत्म हो रहा था एंड बॉम्बे एंड कैलकाटा वेर कमिंग अप। क्यों? बिकॉज बॉम्बे एंड कैलकाटा वेर द न्यू मैन्युफैक्चरिंग सेंटर्स, दीज वेर द न्यू बिजनेस सेंटर्स। ओल्ड पोर्ट खत्म होके न्यू वंस पे आ गए एंड दिस वॉज द ग्रोथ ऑफ कॉलोनियल पावर। द ब्रिटिशर्स वेर स्टार्टेड एस्टैब्लिशिंग देयर पावर and European companies were trading, were controlling all the trade. ये सारा trade कैसे होता था? This all trade was carried on European ship. वो Britishers जो आए, Europeans जो आए, उनका अपना तरीका था and वो अपने तरीके से ही business कर रहे थे। Many old trading houses collapsed. बहुत सारे पुरानी trading companies जो थी वो तो ख़त्म हो गई। Yes, because the European companies have established and European and जो भाई देखो किसी का भी business खत्म होगा अच्छा थोड़ी ही लगेगा। Please understand the kind of problems that the people were facing. Many old trading houses collapsed and the those who wanted to survive, अब उनको किसके अंडर में काम करना पड़ रहा था? जो चाहते थे कि किसी तरह से ट्रेड ठहर जाए, किसी तरह से ट्रेड रुक जाए, उनका नेटवर्किंग, उनका ट्रेडिंग वॉज हैपनिंग थ्रू द यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनीज। नाउ दे वेर ऑपरेटिंग विद इन अ नेटवर्क जो कि यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनीज ने बनाया था। अब अभी हमने बड़े बड़े लोगों के बारे में बात की, वी हैव टॉक्ड अबाउट द ट्रेडर्स, द बैंकर्स, the people who were involved into this business. ये एक अलग काम चल रहा था छोटी छोटी लोगों के बारे में। Let us understand what was happening with the small type of people. How did this change affect the life of weavers and other artisans? अब लोगों की जिंदगी पे भी असर पड़ने लगा। छोटे छोटे जो manufacturers थे, छोटे छोटे artisans थे, उनकी life बिल्कुल hell होती चली गई। वीवर्स के साथ क्या हुआ? सी अंडरस्टैंड व्हाट हैपेंड, यू विल बी शॉक्ड एंड एस्टोनिश्ड टू नो कि ये जो वीवर्स थे, ये जो आर्टिशंस थे, ब्रिटिशर्स ने उनको कितना परेशान किया। हाउ मच दे वर ट्रबल्ड बाय द ब्रिटिशर्स, वी विल बी अंडरस्टैंडिंग दिस। एंड वीवर्स के साथ क्या हुआ, ईस्ट इंडिया कंपनी जो है इनका, इट वॉज द कॉन्सोलिडेशन वॉज देयर ऑफ ईस्ट इंडिया कंपनी 1760s के बाद, एंड इट डिड नॉट लीड टू अ डिक्लाइन इन टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स फ्रॉम इंडिया।
इंडिया से जो टेक्सटाइल एक्सपोर्ट हुआ वहाँ पे देयर वाज नो डिक्लाइन ब्रिटिश कॉटन इंडस्ट्रीज, ठीक है, टेक्सटाइल एक्सपोर्ट डिड नॉट डिक्लाइन, कॉटन इंडस्ट्रीज अभी तक इट डिड नॉट एक्सपैंड, बढ़ा भी नहीं था। इंडियन टेक्सटाइल्स वेयर बहुत ज़्यादा, इट वॉज इन ग्रेट डिमांड इन यूरोप, फाइन क्वालिटी सिल्क, फाइन क्वालिटी कॉटन वॉज फाउंड इन इंडिया। सो वॉट हैपेंड, कंपनी वॉज कीन, अब कंपनी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की बात कर रहे हैं हम, कंपनी वॉज कीन ऑन एक्सपैंडिंग टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स फ्रॉम इंडिया, वो चाहते थे कि उनका बिजनेस ज़्यादा से ज़्यादा बढ़े, ओके, एंड पहले इन्होंने अपने आप को इस्टेब्लिश खाली बिजनेस करने के लिए आए थे ना, इनिशियली दे हैड कम जस्ट फॉर बिजनेस, दे वॉन्टेड टू एक्सपैंड टेक्सटाइल एक्सपोर्ट फ्रॉम इंडिया, दे एस्टैब्लिश पोलिटिकल पावर इन बंगाल एंड कर्नाटक इन 1760s and 1770s में इन्होंने अपने आप को इस्टेब्लिश किया। ईस्ट इंडिया कंपनी को बहुत मुश्किल हो रही थी रेगुलर सप्लाई ऑफ कॉटन फॉर गुड्स फॉर एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट के लिए इनको सामान नहीं मिल रहा था। द फ्रेंच, द डच, पोर्टुगीज, लोकल ट्रेडर्स आपस में ही काफ़ी सारे कॉम्पिटिशन्स हो रहे थे, दे वेयर कॉम्पीटिंग ऑन अ वेरी लार्ज स्केल इन द मार्केट टू सिक्योर वोवन क्लोथ, ये चाहते थे कि All the companies wanted, whether Portuguese, whether British, whether Indian, all these were finding it difficult to ensure a regular supply. लगातार इनको supply मिल नहीं रहा था of goods for export. French, Dutch, Portuguese and local traders, they were all competing in the market. Competition काफी तगड़ा था between all these companies. They wanted to secure woven cloth. And अब क्या हुआ, मार किसके ऊपर पड़ी, the hard hit people were the weavers and supply merchants. They could bargain, try selling the produce to the best buyer. Weavers and the supply merchants जो है अब उन्होंने इन trading companies के साथ bargaining शुरू की। तो कंपनी ऑफिशियल्स व्हेन दे वर राइटिंग लेटर टू द ब्रिटिशर्स कंटिन्यूअसली कंप्लेंड कि इनको सप्लाई नहीं मिल रही है, इनको हाई प्राइजेस है, बहुत सारी परेशानियां हो रही हैं, कंप्लेन तो ये कर ही रहे थे, ठीक है। एंड व्हाट हैपेंड, वंस ईस्ट इंडिया कंपनी एस्टैब्लिश देयर पावर, पॉलिटिकल पावर, दे हैड अ मोनोपोली राइट टू ट्रेड, ठीक है, मोनोपोली, अब इन्होंने अपना मोनोपोली इस्टैब्लिश कर लिया, राइट टू ट्रेड, बिकॉज लंदन में वापस ये काफ़ी सारा दे वेयर कंटिन्यूअसली कंप्लेनिंग टू द ऑफिशियल्स कि ट्रेड करना चाह रहे हैं लेकिन यहाँ के लोगों को उतना इंटरेस्ट नहीं है बिकॉज दे आर मोर कीन ऑन सप्लाइंग द गुड्स टू द अदर कंपनीज। तो ईस्ट इंडिया कंपनी क्या क्या किया, They asserted a monopoly right to trade. Please understand what is monopoly. Monopoly, only the Britishers can trade in India. No other company was allowed to trade in India. Up, there was a system of management, control, जिसमें कि they tried to eliminate competition. इनको competition नहीं चाहिए था. They started controlling the cost. कितने दाम पे बेचोगे, कितने पैसे में मैन्युफैक्चर करोगे, एंड मैनेजमेंट एंड एलिमिनेट कंपटीशन, कंट्रोल द कॉस्ट, एंश्योर द रेगुलर सप्लाईज ऑफ कॉटन एंड सिल्क गुड्स, ठीक है, काफ़ी अच्छे से इन्होंने सारी चीज़ें कैप्चर की। ब्रिटिशर्स हैव बीन ऑलवेज वेरी स्मार्ट इन ट्रेडिंग, ऐसे ऐसे आइडियाज़ लेके आते थे कि और कोई कंपनी ट्रेड कर ही नहीं पाएगी, खाली ब्रिटिशर्स ही ट्रेड करते रहेंगे, ओके, एंड जब पॉलिटिकली दे बिकम पावरफुल, उन्होंने फ्रेंच को हरा दिया, पोर्तुगीज को हरा दिया, अब दे गॉट दी मोनोपोली राइट टू ट्रेड, एंड अब इनका अपना मैनेजमेंट था, इनका अपना कंट्रोल था, जिसमें देयर वॉज नो कॉम्पिटिशन, ओनली द ब्रिटिशर्स वेयर लेफ्ट टू डू ट्रेडिंग इन इंडिया, एंड दे वर कंट्रोलिंग। अब देखो क्या क्या कर रहे थे,
दे एलिमिनेटेड, पहला तो इन्होंने कॉम्पिटिशन खत्म कर दिया, सारे ट्रेडिंग कंपनीज को हटा दिया यहाँ से, दे वेर कंट्रोलिंग द कॉस्ट, कितने दाम पे बेचोगे, एंड रेगुलर सप्लाईज, इतने दिन में ही इतना सामान मिलना चाहिए, कोई और हमको रोकने की कोशिश ना करे, रेगुलर सप्लाई ऑफ कॉटन एंड सिल्क गुड्स। कैसे किया उन्होंने ये काम, एक्चुअली हाउ डिड दे डू दिस, लेट अस अंडरस्टैंड द प्रोसेस। ठीक है, सो डियर स्टूडेंट्स, दिस प्रोसेस वी विल बी अंडरस्टैंडिंग इन द नेक्स्ट वीडियो, टिल देन चिल्ड्रन थैंक यू सो मच एंड ऑल द बेस्ट टू यू।